कई तरह की मान्यताएं प्रचलित हैं और इन सभी मान्यताओं को शगुन और अपशगुन से जोड़कर देखा जाता है। छींक को प्रायः अशुभ माना जाता है। बीमार व्यक्ति अगर बार बार छींकता है तो इसे अपशगुन नहीं माना जाता, लेकिन वही स्वस्थ व्यक्ति एक से अधिक बार छींकता है तो इसे अपशगुन माना जाता है। तो आइए जानते हैं छींक से जुड़े शगुन और अपशगुन के बारे में, जो हमें लाभ और हानि की तरफ संकेत देते हैं। रसोई में दूध उबालते समय यदि गृहिणी छींक दे तो आपत्तिजनक माना जाता है। मार्ग में यदि गजराज छींक दे तो राज्य में लाभ प्राप्त होता है। रास्ते में अथवा घर के बाहर यदि कुत्ता छींक दे तो विघ्न और विपत्ति की सूचना है। यदि कुत्ता एक से अधिक बार छींक दे तो विपत्ति के टल जाने की संभावना होती है। शुभ कार्य के लिए जाते समय यदि गाय या उसका बछड़ा छींक दे तो निश्चित कार्य सिद्धि होती है। यह शगुन धन वृद्धि का भी सूचक होता है। दवाई का सेवन करते समय यदि छींक आए और औषधि गिर जाए तो रोग का निवारण शीघ्र होता है। चींची बड़ी उत्तम मानी जाती है। चींची बहुत ही दुखदायी मानी जाती है। बाईं तरफ की छींक से सुख मिलता है, दाईं तरफ की छींक से धन नष्ट होता है। सामने की छींक से लड़ाई झगड़े होते हैं। चलते समय अपनी छींक बड़ा दुख देने वाली होती है। तो आज हमने जाना छींक से जुड़ी शुभ और अशुभ प्रकार की मान्यताओं के बारे में। आशा है कि आपको हमारी सारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दें। इसी के साथ मैं अनामिका दिवाकर आप लोगों से विदा लेती हूँ। धन्यवाद।